Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना एबे आसुची नुआ अपडेट जहाँकि पुणी घारिलानी बात्या भय नहीं आईएमडी देला सूचना स्पष्ट हो पारुनी बात्यार गतिपथ 26 और 27 तारिख में लैंडफॉल कर आशंका सेबड़े 25 बढ़ पवन तेज जाना कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन बात्या को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ वीडियो देखुं पूर्व केबी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेबे ओडिशा को पुणी घारिलानी बात्या भय आसंता 26 और 27 तारिख में यार प्रभाव देखा मिलपे बोली कहुई मात्र एजाएं यार गतिपथ नहीं किसी स्पष्ट होनी गत मासरे ओडिशा और आंध्र को मंथा बात्या डराइथिला यार प्रभाव सेतेरा नथिले मध्य लैंडिंग करिथवा स्थान रे क्षयक्षति होइथिला पवन बेग कम थिला अन्यपटे ओडिशा मध्य बात्या मंथा पई पूर्व प्रस्तुति कर सारिथिला राज्य सरकार समस्त जरूरीकालीन परिस्थिति को नजर रखी उद्धारकारी टीम को नियोजित रखिथिले बात्यार प्रभाव अधिक होगाकू रही अंचल में लोकों बात्या आश्रयस्थल को नियाଯାଇଥିଲା तेबे यार गोटे मास न पूर्णु एवं आउ एक बात्यार आशंका डराइलानी जेहेतु यह बंगोपसागर सृष्टि हेब एणु यार प्रभाव ओडिशा और आंध्र उपरे विशेष भाव रही कहुई मात्र गतिपथ नहीं कौन सूचना मिलना भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना अनुजाई मालाका समुद्र और संलग्न दक्षिण अंडमान सागर उपरे सृष्टि लघुचाप आज वेल मार्क लो प्रेसर में परिणत होइछे तेज आसंता काली यह अवपात्र रूप नेब यह प्रभाव बढ़िले दक्षिण पूर्व बंगोपसागर बात्या हे बोली कहुचे तेबे पवन बेग 25 तारिख बेलू एहिठारे 50 किलोमीटर प्रति घंटा रहिबो एवं झटका पवन 50 रु 70 डेई पारे पर 3 दिन मध्य पवन बेग दक्षिण पूर्व बंगोपसागर बढ़ीपारे बोली आशंका सृष्टि होइछे आउ एही समय पवन बेग 100 किलोमीटर प्रति घंटा रही बोली कहुई तेबे जदि देखिबा ओडिशा बात्या मुख्यतः अक्टोबर मासरे होइथाय मात्र प्रथम करी नवेम्बर और डिसेम्बर मास पई ओडिशा बात्या अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग तेबे 25 रु बढ़िबो वर्षा पवन संभाव्य बात्या नहीं सूचना देछि आईएमडी बंगोपसागर बात्या हबार संभावना रही गतकाली सृष्टि होता लघुचाप एवं स्पष्ट चिन्हित लघुचाप परिणत होइछे फल बात्या नहीं आशंका वृद्धि पाउछे तेबे आज अवपात परिणत होबार संभावना रही दक्षिण अंडमान सागर उपरे अवपात परिणत होगा नहीं आकलन कर तेबे काली बढ़िबो पवन बेग 25 रु बंगोपसागर बढ़िबो पवन बेग तेबे पवन बेग 40 रु 70 किलोमीटर रहिबा संभावना 26 तारिख में 70 रु 80 किलोमीटर रहिबो एवं पवन झटका 90 मध्य डेई पारे तेबे 27 रे 90 रु 100 120 मध्य बढ़ी पारे बोली कहुचे तेबे बढ़ुची बात्या भय आज राति सुधा अवपात परिणत हो पारे लघुचाप एवं समुद्र भितर आहरी घनीभूत होबारे लागिछि लघुचाप 26 रे नहीं पारे बात्यार रूप मालाका और दक्षिण अंडमान सागर सृष्टि लघुचाप पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी आज दक्षिण पूर्व बंगोपसागर अवपात परिणत हो परवर्ती 24 घंटे गभीर अवपात रूप नहीं पारे समुद्र भितर बल गोटाई यह धीरे धीरे शक्तिशाली हेब और 26 बात्यार परिणत हो पारे बात्यार गतिपथ तीव्रता नहीं भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर स्पष्ट कराइनि किंतु यार प्रभाव में अंडमान निकोबर द्वीपपुंज में प्रबल अति प्रबल वर्षा आरंभ हो गलानी 27 बेलू आंध्र ओडिशा उपकूल में वर्षा संभावना रही विशेषकर दक्षिण ओडिशार विभिन्न जिले में बड़ वर्षार भय रही एवेठारु ए संक्रांत में सतर्क करिसेंती पाणीपाग विज्ञानी तेबे काहाकू भयभीत किंबा आतंकित करबा आमर लक्ष्य नहे केवल सतर्क करबा आमर मुख्य उद्देश्य।